कफ। कफ क्या होता है? तो कफ को हिंदी में खांसी कहते हैं। कफ परफॉर्म एन इसेंशियल प्रोटेक्टिव फंक्शन फॉर ह्यूमन एयरवेज एंड लंग्स। कफ को क्यों कहा जाता है कि ये प्रोटेक्टिव फंक्शन होता है? कभी कभी क्या होता है ना, आपके श्वसन नली में क्या होता है, कुछ ये फॉरेन पार्टिकल चला जाता है, उसके कारण भी कफ होता है, तो वो निकल जाता है। तो इसलिए क्या कहते हैं, कफ क्या है हमारे लिए, क्या है, प्रोटेक्टिव है। और कभी कभी इन्फेक्शन हो जाता है, वायरस चला जाता है, तो कफ के कारण ही हमें पता चलता है कि हमें क्या हो गया है, इन्फेक्शन हो गया है, और या क्या हो गया, फॉरेन पार्टिकल आ गया है। अब क्या कह रहा है, विदाउट एन इन्फेक्टिव कफ रिफ्लेक्स वी आर एट रिस्क फॉर रिटेन्ड एयरवेज सेक्रिएशन और एस्पिरेटेड मटेरियल प्रीडिस्पोजिंग टू इन्फेक्शन। कह रहा है कि अगर कफ नहीं होगा, ठीक है, तो फिर हमें कैसे पता चलेगा कि हमारे ये ब्रोंकस में क्या हो गया है, इन्फेक्शन हो गया है, या एथिलेक्टिक हो गया है, या रेस्पिरेटरी कंप्रोमाइज हो रहा है। एथिलेक्टिस मतलब होता है ना, जो रंग का ब्रोंकी होता है वो डैमेज होने लगता है। इन्फेक्शन तो तुमको पता ही है, वायरल या बैक्टीरिया। या रेस्पिरेटरी कंप्रोमाइज, सांस लेने में प्रॉब्लम, अंदर में कुछ फंस गया है। तो ये सब कैसे पता चलता है, कफ के थ्रू पता चलता है। एट अदर एक्सट्रीम एक्सेसिव कफ कैन बी एग्जॉस्टेड। लेकिन अगर ज़्यादा कफ होने लगे तो क्या हो सकता है, वो एग्जॉस्टिंग, मतलब ये हमारे ये रेस्पिरेटरी सिस्टम को प्रॉब्लम कर सकता है। तो ये कैन बी कॉम्प्लिकेटेड बाय इमीसिस, सिनकोपी, मस्कुलर पेन और रिफ्लेक्सेस। सिर्फ कफ हो रहा है तो ठीक है, लेकिन अगर कफ के साथ इमेसिंग मतलब वोमिटिंग हो रहा है, या सिनकोपे शॉर्टनेस ऑफ ब्रीदिंग हो रहा है, या मस्कुलर पेन हो रहा है, या रिफ्लेक्स कर रहा है, तब क्या है, ये प्रॉब्लम कर सकता है। कैन बी एग्रीगेटेड, और ये बढ़ेगा कैसे, ये किसको बढ़ा सकता है, तो लो बैक पेन को, एब्डोमिनल या इंग्यूनल हर्निया को, या यूरिनरी इनकॉन्स्टिट्यूशन को, ठीक है, एग्रीवेट करता है ये। एंड कैन बी मेजर प्रीडिमिनेंट टू सोशल इंटरेक्शन, और ये क्या करता है, सोशल इंटरेक्शन से दूर करने में, क्योंकि टीवी सब हो जाएगा तो सोशल इंटरेक्शन से दूर करेगा, ठीक है। कफ इज ऑफन ए क्लू टू प्रेजेंस ऑफ रेस्पिरेटरी डिजीज। कफ के कारण ही हमें क्या पता चलता है कि हमारे रेस्पिरेशन में क्या है, हमारे लंग में डिजीज है, तो इसी से पता चलता है कि रेस्पिरेटरी डिजीज हमें हो रहा है। कफ इज एक्सपेक्टेड टू बी एक्सेप्टेड मैनिफेस्टेशन ऑफ डिजीज। कफ को हम कह सकते हैं कि क्या है, डिजीज का एक मैनिफेस्टेशन है। एक्यूट रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन, जैसे कि एक्यूट रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन। परसिस्टेंट कफ, अगर लगातार कफ हो रहा है, इसका मतलब वो क्या है, वो सीक टू बी मेडिकल अटेंशन, मतलब हमें उसके लिए दवा लेना पड़ेगा अगर ये क्या है, परसिस्टेंट रहा तो। अब कफ का मैकेनिज्म अगले वीडियो में।